इसको दवा देंगे, रास्ता नहीं इंटर गई ना अभी। हाँ हाँ, साइड में नहीं करेंगे। ये लंबी रोड की गाड़ी है ना, सुपर मार्केट। पूरी नदी से भी कम टाइम लेती है इसका स्टॉप पे मेरे हिसाब से टाइम कम ये लेती। ये कहाँ है, कितने बजे छूटती है बांद्रा से? बांद्रा से बड़ौदा से 7 बजे छुट्टी है, तो जोधपुर 6 बजे। वैसे 12 घंटे रहते हैं सूर्य नगर। ये 10:30 11 घंटे रहते हैं। ये वीकली गाड़ी है।